अस्सलाम वालेकुम। सेहत के चैनल पर एक बार फिर खुशामदीद। मेरे चैनल पर आपको जो चीज़ डिफरेंट मिलती है वो क्या है, ये नई रिसर्च है और फूड सप्लीमेंट के थ्रू तरीका इलाज है जो कि पाकिस्तान में मुतारिफ करवाया जाने वाला बिल्कुल एक नया तरीका है। आप अपनी बहुत सारी बीमारियों को फूड सप्लीमेंट्स के साथ क्योर कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं और रिवर्स भी कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं बात करूंगी मौसमी हालात की वजह से, मौसमी असरात की वजह से जो लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है और आजकल ये बहुत वायरल हुआ हुआ है। शदीद किस्म की खांसी है, साथ में बलगम है, कोई बुखार नहीं है, कोई और सिम्टम्स नहीं है, लेकिन ये 2 चीज़ें ऐसी हैं कि ये वबाल जान बनेगी और मैं खुद भी अभी इसी तकलीफ से गुजर कर आ रही हूँ। इसके लिए मैं आपको आज की वीडियो में एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की रेमेडी बताने लगी हूँ। ये ना सिर्फ रेमेडी है बल्कि आप देखेंगे कि इसको एक दफ़ा करने के बाद आप मुझे कमेंट करने पे मजबूर हो जाएंगे कि वाक़ई ही इसने अपना असर दिखाया है। क्या आप जानते हैं कि यूकलिप्टस जो है ये अपने स्ट्रॉन्ग अरोमा की वजह से कई सदियों से इस्तेमाल हो रहा है। ये किन कामों के लिए इस्तेमाल होता है? ये ना सिर्फ खांसी को ठीक करता है बल्कि ये बलगम को पतला करता है और जितने भी आपके एयरवेज हैं, जो फेफड़े की नालियां हैं, उनमें जमी हुई बलगम को ये निकाल देता है, साफ कर देता है। इस तरह से आपको ना सिर्फ एक के रात को सांस लेने में आसानी हो जाती है बल्कि आपकी बहुत हद तक खांसी जो है वो भी ठीक होना शुरू हो जाती है। के लिए पत्तों को उबाल के स्टीम भी ली जा सकती है और उसी तरह पत्तों को उबाल के उसका कहवा बना के अगर उसको पिया जाए तो भी ये यकसा फवाइद रखता है। इसके साथ-साथ अगर आप इसका जो ऑयल है, वो कमरे में 1 से 2 कतरे कहीं छिड़क लेते हैं या कहीं लगा लेते हैं या अपने जिस्म पे लगा लेते हैं, तो इसकी वजह से आपके जिस्म के आस-पास इस तरह के बग्स और हशरात नहीं आएँगे, जिन्होंने अपने पास बहुत सारे जरासीम कैरी किए हुए होते हैं और वो तैयार होते हैं कि कब आपके जिस्म के साथ चिपकें और उन जरासीमों को आपके जिस्म के अंदर मुंतकिल करें। तो इन सारे मच्छर, मक्खियों और हशातुल अर्द से बचने के लिए बेहतरीन ये तरीका है कि आप इसके 1 से 2 कतरे अपने जिस्म के ऊपर अप्लाई कर लें या फिर ये कि आप इसके जो पत्ते हैं वो अपने कमरे में रख लें क्योंकि इसकी खुशबू से भी मच्छर भागता है। नई मालूमात के साथ अगली वीडियो में फिर से हाजिर होती हूँ। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूला करें। मिदत मकसूद साइनिंग ऑफ। सी यू।